बातें बताओ પીછડીયા ટોલ નાખું જેતપુરથી છ કિલોમીટર દૂર છે ત્યાં જે અચાનક ટોલ છે એ ડબલ કરવામાં આવ્યો છે આના પહેલાની વાત કરીએ તો પાંચ રૂપિયાથી જે વાત શરૂ થઈ હતી ટોલ નાકાની એ દસે પહોંચીને દસની વાત છે એ વીસે પહોંચી છે ત્યારે એના માટે થઈને જેતપુરમાં એન્ડ પેન્ટિંગ એસોસિએશન ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ ગ્રામ પંચાયત જે જેતપુરની છે તમામ એમના સરપંચો અને એવી જ રીતે પીછડીયાના સરપંચ પણ આ મુદ્દે આજે જોડાયા છે અને બધા જ અહીંયા આવેદનપત્ર દેવા માટે થઈને ટોલ નાકા ઉપર પહોંચ્યા છે ત્યારે જયંતિભાઈ રામોલિયા થી લઈને દરેક આગેવાનો અત્યારે ઉપસ્થિત છે આપણે બધા સાથે વાતચીત કરીશું કે ખરેખર શું આ મુદ્દો શું હતો એ વિષય પર શું વાત કરીશું આજનો મુદ્દો આજના મુદ્દામાં જે લોકોએ આ ટોલમાં ભાવ ઘટાડો કર્યો છે એ આવકાર્ય છે પણ જે અત્યારે સ્થાનિક લોકોને જે દસ રૂપિયા હતા એના સો ટકા વધારો કરીને વીસ રૂપિયા કરે છે એનો સખત અમે વિરોધ કરીએ છીએ એકમાં જમા પાસું આપે છે અને બીજામાં ઉધારી કરે છે તો આ યોગ્ય નથી સ્થાનિક લોકોને જે કાંઈ લાભ મળવા જોઈએ મળવા જ જોઈએ એનો અમે સખત વિરોધ કરીએ છીએ ચોવીસ કલાકનો અમને ટાઈમ આપ્યો છે આ ટાઈમમાં જો આગળના કાર્યક્રમમાં જે પોતા અમારી સાથે સહમત નહીં થાય તો આગળના કાર્યક્રમમાં અમે સાથે બેસી જેતપુર ડાયકબેટિક એસોસિએશન જેતપુર ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ અને સ્થાનિક લોકોને આગેવાનોના સાથે લઈ અમે આગળના કાર્યક્રમ અંગે રજૂઆત કરીશું ये पाँच में से दस दस में से बीस जो हो गया है उसके लिए और ये आपने आप अभी बोला भी कि हम मशवरा करके ये इसका न, कुछ ना कुछ ये दौड़ निकालेंगे तो क्या एक्चुअली क्या पहले सर जो था हमारे पास में रेट जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग में था हम रेट उसके अकॉर्डिंग में काम करते थे अभी रेट आपने क्या रोड कंस्ट्रक्शन काम है इसके वजह से रेट रिड्यूस हो गया है तो उसके अकॉर्डिंग में गवर्नमेंट ने अभी टू फिफ्टी पर ट्वेंटी किलोमीटर रेडियस में प्राइवेट व्हीकल के लिए इशू किया है जो हम अभी इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो उसके चलते में जितने अपने टोल के 20 किलोमीटर रेडियस में रहेंगे जो भी प्राइवेट व्हीकल रहेंगे तो हम उनको 255 फिफ्टी फाइव इशू करेंगे अदरवाइज जो कमर्शियल व्हीकल रहेंगे तो उनको हम लोकल के बेसिस पे ले रहे हैं जैसे कि आपने बताया कि मेंटेनेंस के हिसाब से अभी आप ये ये चेंज हुआ है जैसे कि मेंटेनेंस खत्म हो जाएगा तो ये बीस का बीस हो जाएगा वापस नहीं सर वो तो गवर्नमेंट डिसीजन लेगा क्योंकि हम तो कलेक्शन एजेंसी है हम तो वो तो डिसाइड नहीं कर सकते हमको भी एक्चुअली पता नहीं रहता कि हमारे टेंडर बेसिस रहता है जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस कॉन्ट्रैक्ट ओवर होने के बाद जो भी गवर्नमेंट डिसीजन लेता है उसके में हमको काम करना पड़ता है जैसे कि जयतपुर के ऑफ कॉमर्स चेंस लैंग्वेंट एसोसिएशन और कई ऐसे नेता आए हाँ। अभी आपसे मिले आपने आपने बात की आपने उन लोगों को भी ऐसा एक ए, एक ऐसी बात भी बोली कि हम लोग एक साथ में बैठ करेंगे तो क्या आप अपनी जगह से यहां से कोई निर्णय ले सकते हैं नहीं सर हम तो निर्णय ले नहीं ले सकते इसके तो, लिए हमने अथॉरिटी के लिए उनको भी हमने समझौता किया है कि हम ऑथॉरिटी के साथ एक बार डिस्कस करेंगे कि उनको जो पिछले था रेट के हिसाब से उनकी डिमांड ये है कि हमको हर ट्रिप का दस रूपए मिले करके तो उसके अकॉर्डिंग हम अथॉरिटी से एक बार बात करेंगे क्योंकि वो अभी अगर हम इम्प्लीमेंट करते हैं उस चीज को हम इलीगल बनेंगे क्योंकि अथॉरिटी के साथ हम डिस्कस करने के बाद उनको हम चौबीस घंटे के अंदर कई ऐसे है लोग हैं जिनकी फरियाद है कि गाड़ी है उसकी बेराबल गाड़ी है उसकी सोमनाथ या तो अहमदाबाद में और यहाँ या टोल नाके में से उसके पैसे कटे थे मैं भी उसका साक्षी मेरे पास मेरी गाड़ी के कटे सर कोई कमर एक, हो जाता है, एक चीज़ है सर, कोई भी कर लिया है अभी जितना जल... कट जाता है सर, बढ़ता क्यों नहीं कट जाता था अभी नहीं हमारे में क्यों नहीं पैसा आता है आप में चला जाता है ऐसा क्यों ये कैसे सिस्टम टेक्निकल फॉल्ट है तो हर आपको भी तो नुकसान होना चाहिए हम लोगों को है तो हमारे को भी

तो गलत है ना सिर्फ तो गलत तो वो भी तो गलत है नहीं इसके ऊपर हम जो वाहन चालक के पैसे जाते हैं पब्लिक के पैसे जाते तो वो गलत नहीं है उसको आप गलत नहीं बोलेंगे ऑलरेडी उसको आप गलत नहीं बोलेंगे तो गलत तो गलत ही तो है ना सर आप तो उसको वापस तो मिलते नहीं है पैसे मिलते हैं नहीं नहीं मिलते मेरे मुझे नहीं मिले मैं आपके सामने अभी वो जो हो गया था सो हो गया था वो एजेंसी भी दूसरा था अभी हम आने के बाद सिस्टम क्या मानते आप ऐसे तो हर टोल नाके पर ऐसा हुआ है इसका मतलब लाखों करोड़ों रुपया का ये मामला है छोटा छोटा बहुत छोटी बात नहीं है छोटी बात तो है नहीं सर लाखों करोड़ों वाली बात है लाखों करोड़ों वाली आप को से लगता है मुझे सर। सर आ, आप भी तो हंस रहे हैं अगर हम तो, तो हंसेंगे नहीं, दे तो, दे नहीं दे तो क्या रोएंगे <laughs> और रोएंगे तो क्या वापस आप पैसे दे देंगे दे हम दे। तो दुखी नहीं हो सकते ना सर दुखी आप भी खुश रहे हम भी खुश रहे ऐसे कई ऐसी दिक्कत है जैसे की यहाँ के टॉयलेट बात है उसमें पानी नहीं आता है कई ऐसी दिक्कत है जैसे वो टावर है वो चालू नहीं है बंद है बरसों से मैं तो जब भी निकला हूँ रात को ऐसे बिजली की बचत कर रहे हैं या आप ऐसे नहीं? नहीं, बिजली की बचत नहीं है सर ऑलरेडी आप भी देख रहे हैं की रोड की काम चालू है अंडर कंस्ट्रक्शन जब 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 रोड का काम शुरू नहीं हुआ था तब से बंद है नहीं? वो तो सर मैं नहीं बता सकता क्योंकि मैं अभी आया हूँ नया एजेंसी से आया हूँ मैं पुराने एजेंसी क्या करते थे भी तो ये कब तक चालू हो जाएगा ये तो अभी सर हम जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी पे काम कर रहे हैं कि जितना जल्दी आपको रोड भी सुविधा हो जाए लाइट भी हो जाएगा फिर रास्ते एक एक किलोमीटर में आपको पब्लिक टॉयलेट भी मिलेगा ट्रक लेज भी मिलेगा उसके अकॉर्डिंग में काम चल रहा है घटेंगे रेड्यूस तो कर दिए सर टोल रेट तो रिड्यूस हो गया रिड्यूस नहीं हुआ तो हमारे हिसाब से तो डबल हुआ जैसे नहीं नहीं और जैसे लोकल का एक सिस्टम है जैसे जैसे कि मेरी गाड़ी लोकल है पहले ये होता था कि मैं यहाँ कागजात देता था लोकल का जैसे मेरी गाड़ी के कागजात है मेरा आधार कार्ड है तो कोई ऐसा रूल्स ही नहीं कि इतने दिन में ये लोकल हो जाएगा है ही नहीं एक्चुअली रूल्स इतने दिन की नहीं है अभी तो रूल के अभी जो 255 आया है ना जो पब्लिक नहीं, नहीं उसको छोड़िए तो मैं हूँ तो पहले वाले सर मैं आपको बोला कि मैं अभी ऐसा मैं न्यू एजेंसी से हूँ सर पुराने एजेंसी क्या करते थे मैं उसके कैसे न्यू एजेंसी में सिर्फ एजेंसी को फायदा हो वही मत देखना पब्लिक का भी देखना जरा जरूर सर देखेंगे आपके वजह से हम खड़े हैं हमारे आप लोग से हम कैसे कलेक्शन कर सकते हैं और गवर्नमेंट टैक्स कैसे वसूलेगा आपका नाम सत्यजीत मिश्रा મિશ્રાજી સાથે આપણે વાત કરી અને આ બધા જે મિત્રો છે એમની આ વાત કરી અને જે કઈ ટોલ ની વાત છે ખરેખર તો આવો મિશ્રાજી આમાં કઈ કરી શકે એમ નથી મિશ્રાજી સૌ પ્રેમ સ્વીકારી લીધું એટલા માટે મિશ્રાજી એ મેનેજર છે હાઈ ઓથોરિટી નથી છતાં અહીંયા આવેદન પત્ર આપવા માટે આવ્યા છે પણ ખરેખર આ જયંતિભાઈ આવો તમે અને હાઈ ઓથોરિટી નથી છતાં એના માટે આ આજે આપણે એક આવેદન પત્ર આપી અને જેતપુરની પ્રજાને શક્ય એટલો લાભ આપી જયંતિભાઈ આજે શું આ લોકોએ જવાબ આપ્યો તમને અત્યારે અમને એવી રીતે જવાબ આપ્યો છે કે અમે બે દિવસનો સમય આપો અને જે તમારે મૂળ સ્થિતિ હતી જેતપુર